इसको ज़्यादा इंजॉय करेंगे, वैसे ही है, कोई क्योंकि शोर रश नहीं है। नहीं होगा। और सही नेचर, अगर आप नेचर लवर हैं तो मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा बेहतरीन, खूबसूरत और ज़बरदस्त ट्रैक आपको पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं मिलेगा। और फिर मज़े की बात यह है कि ये यहाँ पे जो है ना मौसम इस वक्त वो बड़ा कमाल का, यानी पूरी हमें ये सपोर्ट कर रहा है ये मौसम जो है, और फिर एटमॉस्फेयर रश ना होने की वजह से